अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक ठाक है आपका? से ठीक है आपकी? आई होप सारे ठीक होंगे। मैंने कहा चलें जी थोड़ी सी गपशप लगाते हैं और कुछ व्लॉग्स बनाते हैं कि ट्रकिंग के जो बिज़नेस है या ट्रकिंग जो जॉब है वो कैसे कितनी इजी है या हार्ड है, आप सबको पता चल जाए। अभी मैं आप अपने ट्रक में आए हैं, देखे ये मैंने सारा सामान रख दिया है, सारी चीज़ें सेट कर दी हैं मैंने। और अब लेट्स सी, अब मैंने टायर शायर वगैरह देखने हैं, देख के तो फिर निकलते हैं इंशाल्लाह। ये देखें, ये टायर है, इनको चलने से पहले देखना यूज़ भी पड़ता है, ठीक है। ये रीफर है रेफ्रिजरेटर वाला, बारिश हो रही है और ये देखें इस पर से ना पाँव, वैसे तो हैमर से चेक करते हैं लेकिन कोई नहीं, फाइन। ये देखें सारा है पीछे लगा हुआ, ये साथ होटल है, एक क्लोज स्ट्रीट है आगे, उसमें से करते हैं। ये देखें चेक हो गया। ये अब ये ड्राइव एक्सल के टायर चेक करेंगे, ये ट्रैक्टर के होते हैं, ये टंकीज हैं, सारा कुछ देख रहे हैं। देखें सारा साथ, बस ये टायर लीड्स वगैरह देखेंगे तो सारी ठीक है। और ये रीफर है जी, इसको रास्ते में ऑन करेंगे इंशाल्लाह। अब देखते हैं और चलते हैं, निकलते हैं क्योंकि लेट हो रहे हैं काफ़ी। ये देखिए 159 माइल्स है यहाँ से। ये मैंने अपनी लॉग बुक जो है ऑन की हुई है, ठीक है। 7 मिनट की ऑन ड्यूटी हो गई है और अब हम आहिस्ता आहिस्ता निकलते हैं यहाँ से। रास्ते में फिर आपको बताते हैं कि कैसे चलना है और जाके फिर मैं, हाँ जी, अभी लोड मैंने उठाना है यहाँ से वर्जीनिया से उठा के फिर मैंने जाना है टेक्सास, ह्यूस्टन के नज़दीक, ब्रॉकशायर टेक्सास, और देखते हैं फिर क्या बनता है। लेट्स गो। एक दफ़ा थोड़ा सा ट्रक पीछे करना चाहिए क्योंकि जो आपकी होती है ना, अगर कोई रात को कोई शरारत के तौर पे उसकी जो है किंग पिन जो है वो खींच जाता है तो फिर वो कम से कम इतना हो जाता है कि वो पता चल जाता है आपको कि ट्रेलर साथ ही जुड़ा हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Chesapeake Center Drive, then take the first right. निकल रहे हैं, देखते हैं फिर। तो ये ट्रक खड़े हुए हैं साथ और ये बेसिकली एक स्ट्रीट पार्किंग है, इसमें turn right at the stop sign, then take the first right. At the traffic light, then exit right. ये थोड़ा सा ऐसा ट्रक बड़ा होता है ना तो इसको थोड़ा वाइड करके टर्न लगाना पड़ता है। बारिश हो रही है ना, थोड़ा धुंधला शायद नजर आएगा आप लोगों को। Exit on the right to Maryland 10 North toward I-695 West. कि कोई भी दुनिया का ऐसा कंट्री नहीं है जिसमें इतनी हाईवेज और इतनी सड़कें होंगी और इन सड़कों का जाल ऐसा बिछाया है। आई मीन कोई माए का लाल इंजीनियर थे जिन्होंने ये चीज़ें बनाई हैं, मतलब देख के बंदा दंग रह जाता है कि यार ये क्या और कैसे इन्होंने चीज़ें बनाई हैं, ठीक है। साथ एक हाईवे है, उस पर मैंने मर्ज करना है, ठीक है। फिर वहाँ से मैंने 695 लेनी है।
ये देखिए GPS साथ साथ बता रहा होता है कि आपने कौन सी हाईवे पर जाना है। ये जो बोर्ड लगे हैं सब यूजली मतलब आपको पता है ये हर मुल्कों में होते हैं, हर रोड्स के ऊपर बोर्ड लगे होते हैं, ठीक है। लेकिन ये है कि मतलब मैंने काफ़ी 5-7 मुल्कों में गया हूँ और मैंने देखा है कि जो अमेरिका का सिस्टम है ना रोड्स का और सिस्टम सारा ये मतलब रोड मैप है जो इनका, जो इनके रोड हैं जिस तरह के इन्होंने बनाए हैं, जिस तरह के सारा किया हुआ है, ट्रैफिक सुबह का टाइम है, ट्रैफिक बहुत है। मतलब अभी इस रोड के ऊपर तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये है कि मेरे 152 मील बता रहा है और ऑलमोस्ट 3 घंटे की बता रहा है, लेकिन कोई समझ नहीं आ रही है कौन से रास्ते पे जाएं, क्योंकि फ्लड वार्निंग भी है आगे रोड के ऊपर। तो मैं अब जो है देखता हूँ कौन सा रास्ता जो मुझे जल्दी ले जाए, क्योंकि मेरी 12 से 1 बजे के दरमियान की अपॉइंटमेंट है और मुझे पहुँचना है सूरत पे लाजमी। Continue on I-97. गाइस 2 घंटे हो गए मुझे ड्राइविंग करते हुए, बल्कि 2 से ज़्यादा हो गए हैं। अभी तक बारिश लगी हुई है, तकरीबन मैं 120 माइल्स करके आ गया हूँ, 120 माइल करके आ गया हूँ। अभी तक बारिश लगी हुई है, तो रुकी नहीं है। एक ही रफ्तार में लगी हुई है, कोई कम या ज़्यादा नहीं है, मतलब एक ही रफ्तार में लगी हुई है, देख लें आप। और जो है मतलब ठंड है काफ़ी बाहर। अभी ये जो बोर्ड आ रहे हैं लेफ्ट में मैंने लेकिन सीधे रहना है, 64 वेस्ट को जाना है मैंने। आई होप कि आपको नज़र आ रहा होगा। थोड़ी देर रह गई है, मैं थोड़ी देर में पहुंचने लगा हूं अपनी डेस्टिनेशन के ऊपर। फिर वहां से लोड उठाते हैं और फिर इंशाल्लाह टैक्सेस पे चलते हैं। आपको पूरा व्यू दिखाएंगे, पूरी सैर कराऊंगा जनाब, कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप टैक्सेस पहुंचना है। आज 21 तारीख हो गई है, मैंने 24 को लोड उतारना है सुबह 5 बजे, और फिर एक दफ़ा लोड हो जाए फिर उसके हिसाब से चलेंगे, आपको बताएंगे आज